प्यारे बच्चों, आज हम जलचरों के नाम, जिनको पानी में रहने वाले जानवर भी कहते हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे संस्कृत में और हिंदी में। संस्कृत में कहते हैं मंडूकय, मेंढक, जो पानी में भी रहते हैं और जमीन पे भी आ जाते हैं। हंस, हंस, कच्छप, कछुआ, मीना, मछली, हंस, हंस, मकरह, मगरमच्छ। इस तरह से इनके नाम हम संस्कृत और हिंदी में याद करेंगे और इनकी पिक्चर्स बना के इनको और भी इंटरेस्टिंग बनाएंगे। थैंक यू। लाइक माय वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल।